हेलो दोस्तों, कैसे हो? आई होप सभी अच्छे होंगे। मैं हुसैन मैकेनिक कुंडा में काम करता हूँ और मैं एक इंजन खोला हुआ था जिसका हेड में प्रॉब्लम था। ये टाटा की मैजिक है जिसमें हीटिंग प्रॉब्लम कस्टमर बता रहा था, तो हम लोगों ने हेड इसका रिमूव करा। हेड रिमूव करने के बाद पता चलता है कि हेड में कुछ काम है। हम लोगों ने इसे भेज दिया इलाहाबाद। इलाहाबाद में फेस होता है इंजन। उसके बाद हमने इंजन बांधा। बांधने के बाद हम और मेरे उस्ताद दोनों लोग ले चल जाते हैं टेस्ट ड्राइव पर। फिर उसके बाद टेस्ट करते करते हम लोग हाईवे पे चढ़ जाते हैं। उसके बाद हमने 20 से 25 किलोमीटर गाड़ी चलाई, हीटिंग प्रॉब्लम ख़त्म हो गई। और हम मिलते हैं नेक्स्ट ब्लॉग में। थैंक यू, लाइक सब्सक्राइब।